हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज जो सा है, मैं अपने बच्चे पेरेंट्स को खाना खिला रहा था तो मैंने देखा ये ना बहुत ज़्यादा गंदे हुए हैं। ठीक है, तो मैं अभी आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ। मट्टी लगी हुई है इनके परों पे, और हमारे जितने भी पेरेंट्स हैं, राव वगैरह भी, जैक, सिम्बा, वो भी बहुत ज़्यादा गंदे हुए हैं। तो मैंने सोचा कि ना इनको आज उनसे हम शावर दे दें अपने सारे पेरेंट्स को। तो मैं शावर देने लगा था, और ये देखें, ये देख रहे हैं आप, मट्टी वगैरह लगी हुई है इनके फैदर्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा। तो अभी जो उनका है बंटी, और ये देखें अभी मैं इन्हें शावर देने लगा था, तो जल्दी से इन्हें शावर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी जो उनका है मैं इन्हें नहलाता हूँ, ठीक है, और इनके डालते हैं इनको केज के अंदर। और ये देखें, ठीक है बंटी, और ये देखेंगे आगे वापस अपने केज में। तो अभी जो उनसे मैं इन्हें शावर दूंगा जल्दी से। तो उसके बाद आपको हमारे जावा स्पैरो जो बेबी फिंचेस हैं उनकी भी आपको आवाज़ आ रही होगी। तो अभी जो उनसे मैं जल्दी से जो उनसा है इन्हें दे देता हूँ शावर। ये देखें कितने मज़े से माशाल्लाह से शावर ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इनको जो है हमने नहला दिया, और ये देखें, ठीक है। तो अभी जो है इतनी गर्मी में इसे सर्दी लग रही है, तो देखें अब खुद ही जो है अंदर जा रहा है, ठीक है। तो ये दोनों ने नहा लिया है। अभी जो है हमने अपनी जावा स्पैरो जो हैं उनका भी जो है मैं आपको दिखाता हूँ। बॉक्स जो है हमारा ये मैं ले आया है ऊपर। तो ये देखें जावा स्पैरोस का बॉक्स भी जो सा काफ़ी ज़्यादा हमारा गंदा हुआ है, ठीक है। तो अभी जो सा इसे भी साफ़ करते हैं। पहले अपने बेबीज जावास को निकाल लेते हैं, और ये देखें माशाल्लाह ये इनकी ग्रोथ है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये भी पीछे से ज़रा ये देखें, इनके पर भी जो सा थोड़े से गंदे हुए हैं क्योंकि बॉक्स गंदा होने की वजह से, ठीक है। और इसका जो सा है मैंने अंदाज़ा लगाया है कि ये देखें ये वाला यहाँ से ज़रा ज़्यादा ब्लैक है, और ये जो सा है ये कम ब्लैक है। जो ज़्यादा ब्लैक है उसका नाम हम रखेंगे ज़ा, और जो कम ब्लैक है उसका नाम हम रखेंगे जू, ठीक है। ये ज़ा है और ये हमारा जू है, ठीक है। तो इन दोनों का हमने नाम रख लिया। और जो हमारे पास एक बेबी डव था, आपको पता है, जिसका नाम हमने स्कूबी रखा था। तो वो जो है हमारे एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमें कमेंट वगैरह किया था टिकटॉक पे, तो वो हमने जो है उनको गिव अवे कर दिया, ठीक है। तो नेक्स्ट अगर आप लोग चाहते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग मुझे कह रहे थे यार आप सेल करते हैं, सेल तो मैं खैर नहीं करता, और मोस्टली लोग कहते हैं कि हमें जो है आप हमें मतलब कि बताएं किस तरीके से टेम वगैरह, या हमसे नहीं होता। तो इस तरह के लोगों के लिए मैंने सोचा था कि वो हमारे सब्सक्राइबर होंगे, तो हम जो है रैंडमली हर मंथ के एंड पे जो है सब्सक्राइबर चूज किया करेंगे, और अपना एक आधा वर्ड जो है स्पेशली हम लेके आएंगे बच्चा, ठीक है, और उसको बड़ा करेंगे, और 1 मंथ तक जब वो फुल सेल्फ हो जाएगा, और फिर हम उसको गिव अवे कर दिया करेंगे अपने सब्सक्राइबर्स को। ये सिर्फ ओनली सब्सक्राइबर्स को होगा, ठीक है, जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ होगा चैनल को, ठीक है। तो अच्छा, तो ये है अभी जो है इन्हें मैं बिठाता हूँ साइड पे। ये देखें यहाँ पे बिठा देता हूँ इन दोनों को, और ये देखें, ये आपको अगर कैमरामैन क्लोज से दिखाए तो ये साइड से ब्लैक है, ठीक है, और ये वाइट है जो मैंने निशानी रखी है, और इसकी टेल भी देखें ब्लैक है यहाँ से, ठीक है, ग्रेइश कलर के अंदर, और इसकी टेल बिल्कुल वाइट है। जो वाइट है वो हमारा जू है, और ये जो है जो ब्लैकिश है, ग्रेइश है, वो है हमारा जा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी जो है मैं इसका ये निकाल लेता हूँ। ये देखें जो कि काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुआ था, गंदा हुआ था, जिसकी वजह से हमारे बर्ड्स भी ख़राब हो रहे थे। तो
ये सारा निकाल दिया है मैंने। इसको हम करेंगे वेस्ट, और मैं जो सा है न्यू वाला काट के तो इसके अंदर एडजस्ट कर लूँ, तो फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दूँगा। A few moments later. अच्छा फ्रेंड्स, तो ये न्यू नेस्टिंग ले ली है मैंने, ठीक है, और मेरे कपड़े भी सारे खराब हो चुके हैं सक्सेसफुली। तो चले आए अब इसको जो सा ये देखें, ये न्यू लिया है, बिल्कुल साफ है। तो इसको जो सा है अब हम रखेंगे इनके केज में। और ये देखें, ये माशाल्लाह कितने मनूस हो चुके हुए हैं। इनको बुलाते हैं, ये देखें, अभी ये विसल से मनूस हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनको जो सा मैं इनके नाम के साथ इंट्रोड्यूस करवाऊंगा आज से, ठीक है। और इंशाल्लाह जो सा है ये मेरे ख्याल से नेक्स्ट 2 डेज के अंदर इनको हम अपने पास जो सा बुलाना स्टार्ट करेंगे और ये चलना स्टार्ट कर देंगे नेक्स्ट 2 डेज में, ठीक है। तो चलें अभी जल्दी से जो सा है हम इनका ये रखते हैं बीच में बॉक्स के अंदर, और ये एडजस्ट कर दिया हमने, ये देखें, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको एडजस्ट कर दिया हमने। अब हम अपने दोनों बच्चे लेते हैं, और ये आ गया हमारा जा, और ये जा है और ये जी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जा आ गया हमारा और ये आ गया हमारा जू, ठीक है फ्रेंड्स। तो माशाल्लाह देखें, जब आए थे हमारे पास काफ़ी छोटे थे और अब माशाल्लाह काफ़ी बड़े हो गए हैं एज़ कम्पेयर टू अगर आप पहली वीडियो इनकी देखें और अभी की देखें तो इनके सर पे बाल वगैरह नहीं थे, ये फेदर्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं थे, ये साइडों पे भी नहीं थे, जिन्होंने नए निकाले हैं, टेल वगैरह भी इन्होंने अपनी जो सा वो निकाल लिया। तो चलें फ्रेंड्स, अब इनको रखते हैं बीच में, ठीक है। और ये देखें माशाल्लाह से अब साफ सुथरे कितने प्यारे लग रहे हैं, ये देखें। तो इनको हमने कर दिया। अभी थोड़ी देर तक इनको पहले जो उनसे हम अपने अब जैक और सिम्बा को नहला लेते हैं, ठीक है, उनको भी शावर हमने देना है। और ये बंटी को भी देखें कैसे टाइम पे बैठे हुए नहाने के बाद, ठीक है। और अभी जो उनसे हम पहले जो उनसे अपने जैक और सिम्बा को नहलाते हैं और इसके बाद इनको फीड करवाएंगे। अच्छा फ्रेंड्स, तो उन दोनों को हमने जो उनसा है वो अपने बंटी बकरी को शावर दे दिया था। तो अब जैक और सिम्बा की बारी है, तो इन दोनों को मैंने निकाल दिया। तो ये देखें हमारा जैक जो सा है ना, सिम्बा और जैक दोनों ही मोल्ड पे आए हैं। तो ये देखें इसके हेड पे जो सा नए फेदर्स आ रहे हैं, ठीक है, और ये आइस के पास से भी सारे नए निकाल रहे और काफ़ी ज़्यादा अपने पर जो सा आ रहे हैं। तो जैक तो हमारा बिल्कुल ही जो सा वो हुआ है, मतलब कच्चे फेदर्स आ रहे हैं उसके, और ये ना मतलब इसको दर्द होती है, इस वजह से ज़रा गुस्सा करता है, काटता भी है। तो जब फेदर्स वगैरह आ जाएंगे तब ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो और जी चले आए, इनको भी शावर देते हैं हम जल्दी से। तो सिम्बा को सबसे पहले करते हैं हम, सिम्बा, और ये डर रहा है और ऐसा ऐसा हो जाएगा ठीक। और ये देखिए सिम्बा, और वो जैक भी बैठा हुआ, उसको भी आराम आराम से हम करते हैं। और अभी सिम्बा को यहाँ पे बिठा देते हैं क्योंकि अभी ये डर के उड़ेंगे दोनों। और ये फ्रेंड्स, इनको भी हमने जो उनका वो शावर दे दिया, हमारे जैक और सिम्बा को भी। तो अभी जो सा है हमने बंटी बबली को और अपने जो सा है वो जा और जू को खाना खिलाना, उनको भी जल्दी से खाना खिलाते हैं। तो चलें, इनका तो हो गया, इन्हें हम बैठ के रेस्ट करने देते हैं और ये खुद को ट्राई करेंगे, ठीक है। तो तब तक जो सा हम इन्हें खाना खिलाते हैं। A few moments later. अच्छा फ्रेंड्स, तो आपने देखा था हमने जैक वगैरह को नहला दिया, बंटी बबली को हमारे अब जो सा है वो सूख भी चुके हैं, नहा के खुश्क हो चुके हैं। तो अभी जो सा हम इनको खाना खिलाने लगे थे, इनका हमने नेस्ट चेंज किया था, ये देखें कैमरा में अगर आपको दिखाया तो ये देखें नेस्ट वगैरह अब इनका काफ़ी साफ़ है और इनको भूख लगी हुई है, बुलाते हैं इन्हें, विसल करते हैं
अच्छा फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं खाना वगैरह ये जोन सा किस तरीके से मांगते हैं, पहले आपने देखा था। तो अब हम इनका नाम लेंगे। ये है जा और वो पीछे वाला जू है। जा जा और ये जू को भी खिलाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने इन्हें जोन सा खाना खिलाना, जल्दी से खिलाते हैं। और बंटी बबली भी जोन सा हमारे शोर कर रहे हैं पीछे से काफ़ी ज़्यादा, कि उनको भी भूख लगी हुई है। तो चलें इसको जल्दी से जा जा। ठीक है, और देखें बबल बीच में कोई भी नहीं होना चाहिए जब आप फीड करवा रहे हैं उस रेंज के अंदर। तो ये अब जू जू, तो ये हो गया है। अब लास्ट रेंज इन्हें देंगे और जू जू, ये देखें। और जू ने तो खाना खा लिया, अब जा को भी देते हैं। जा, और ये देखें इनका खाना कंप्लीट हो गया हुआ है, दोनों ने खा लिया हुआ है। तो अब इन्हें हम करते हैं बंद। और वो देखें हमारे बंटी बबली किस तरीके से जोन सा है, वो भी उनको काफ़ी ज़्यादा भूख लगी हुई है। तो अब जोन सा है हम उन्हें खोलते हैं जल्दी से, क्योंकि आज जरा हम खाने में इनके लेट हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। और अभी आपको हम दिखाते हैं, ये देखें बंटी। और ये देखें कि हमने इन्हें नहलाया था, तो अब आप देखें काफ़ी साफ हो गए हैं ये नहाने के बाद। और अब इन्हें खाना खिलाते हैं। बबली, बंटी, बंटी, बबली, बंटी। और अब इसे उड़ाते हैं एक बार। और ये देखें ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी फिर इन्हें खिलाते हैं। बबली, बंटी, बबली, बंटी। तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।